बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? जी, आई होप आप सब अल्लाह के फजल करम से खैरियत से होंगे। जी प्यारे व्यूवर्स, आज मैं आप लोगों के लिए कोई रेसिपी नहीं बल्कि एक ख़ास और उम्दा किस्म की रेमेडी लेके हाज़िर हुई हूँ। आप देख रहे हैं मुझे अनूश के चैनल पे, लाहौरी फूड बाय अनूश। जी चलिए देखते हैं कि ये एक रेमेडी, ये कहवा ज़बरदस्त किस्म का कैसे तैयार किया है। सर्दियाँ आ रही हैं और सबको शिकायत है गला ख़राब, ज़ुकाम, चेस्ट इन्फेक्शन की। सभी चीज़ों का एक ही इलाज, परफेक्ट इलाज। ध्यान से देखिएगा और गौर से सुनिएगा। जी, ये मैंने 2 कप इसमें पानी ऐड किया और सबसे पहले जो इसमें चीज़ जाएगी वो है लहसुन। ये जी लहसुन एंटीबैक्टीरियल होता है, वायरल इन्फेक्शन से, जरासीम से बचाता है, अंदर से आपको स्ट्रॉन्ग करता है। इसकी बहुत सी अफादियत हैं। ये हाई ब्लड प्रेशर में भी बहुत इफ़ेक्टिव रहता है। और दूसरी चीज़ जो इसमें जाएगी वो है अदरक। ये कुछ पीसेस अदरक के हैं। अदरक आपके सांस के निज़ाम को अच्छा करती है और आपको चेस्ट इन्फेक्शन से बचाती है, खांसी से बचाती है। और अगर आप इसको यूज़ करें तो आपको मेडिसिन की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अगली चीज़ है हल्दी। सर्दियों में बुज़ुर्गों को ख़ास तौर पे जोड़ों और पट्ठों में दर्द रहता है। इसमें हल्दी बहुत ही शानदार काम करती है, तो आप सर्दियों में हल्दी का इस्तेमाल लाजमी रखा करें। लहसुन जो है वो हमारे इम्यून सिस्टम बढ़ाता है, क़ुव्वत मुदाफ़ा में इजाफ़ा करता है और हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। जी, अब ये तीनों चीज़ें हमने ज़बरदस्त किस्म की चीज़ें इसमें ऐड कर दी हैं और अब हम इसको पकाएंगे। 2 कप मैंने पानी ऐड किया है, हमने अब इतना पकाना है इसको कि ये 1 कप पानी रह जाए। और अब इसमें जो मज़ीद एक चीज़ ऐड होने वाली है वो मैं आपको नेक्स्ट बताऊँगी। काइंडली अगर आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरा हर आने वाला नया नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जी, इसको हमने पकाना है 4 से 5 मिनट तक, अच्छे से बॉयल, जब तक बॉयल होता रहे और इसमें अच्छे से बॉयल आता रहे। जी, अब इसके बाद इसमें ऐड करूँगी मैं ग्रीन टी 1 टेबल स्पून। 1 चम्मच मैंने इसमें ग्रीन टी ऐड की है और इसको मज़ीद अब 2-3 मिनट के लिए पकाऊँगी। और वो बहुत ही शानदार किस्म का ये कहवा, गला ख़राब, ज़ुकाम, जैसे कि आजकल हमारे इन्फेक्शन चल रहे हैं, वायरल इन्फेक्शन में बहुत ही बेहतरीन ये रेमेडी है और मैंने ये ख़ुद भी यूज़ की है। जब तक मैं खुद यूज़ नहीं करती वो चीज़ मैं कभी भी आप लोगों से रिकमेंड नहीं करूँगी। जी, इसको हमने अच्छे से पकाना है। अब स्टेप बाय स्टेप देखा करें, फिर इसको फॉलो किया करें, स्किप मत किया करें कोई चीज़ भी। जी, अब ये हमारा कहवा तैयार है, पक के। बहुत ही शानदार किस्म का, ज़बरदस्त। ट्राई ज़रूर किया करें और फिर मुझे फ़ीडबैक दिया करें कि आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। जी, अब मैं इसको निकालूंगी एक प्यारे से कप में। जी, जी ये देख सकते हैं आप। और आप इसको गरम गरम ही सर्व करें। इसमें आपने शहद यूज़ करना है तो इसमें 1 चम्मच शहद ऐड कर लें। लेमन आपने यूज़ करना है तो हाफ़ कप, 1 कप में 3-4 कतरे लेमन के आप ऐड कर लें, ताकि इससे टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन ब्लड प्रेशर के मरीज़ शहद का इस्तेमाल ना करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। जी, अब मुझे दीजिएगा इजाज़त। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में मुझे याद रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग लाहौरी फूड बाय अनूश। मिलते हैं किसी नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।